तो हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो यार फ्रेंड्स, यार आज एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ रही है फेसबुक। यानी कि आप सभी फेसबुक चलाते हैं, फेसबुक के अंदर अपन जो स्टोरी का ऑप्शन होता है जिसमें अपन स्टोरी लगाते हैं, उसके अंदर यानी कि जो स्टोरी लगाते हैं उसकी आवाज़ नहीं आ पा रही, उसकी वॉल्यूम यानी कि बंद आ रही है, बिल्कुल कोई भी गाना नहीं चल पा रहा। तो इसका सोल्यूशन क्या है और ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है, कब तक रहेगी, तो मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो के अंदर शुरू से एंड तक बने रहो और चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो दोस्तों यार चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो चलिए गाइस, मैं आपको लाइव दिखाता हूँ अपने फ़ोन के ऊपर। आप देख पा रहे हो ये जो स्टोरी, इसके अंदर तो आवाज़ आ रही है, पर इसके आगे आने वाली स्टोरी को आप देख पा रहे हो, इसके अंदर ये यानी कि चिन्ह बना हुआ आ रहा है, ये मार्क बना हुआ आ रहा है कि इसके अंदर गाना नहीं चल पाएगा। क्योंकि यार दोस्तों ये दिक्कत आ रही है कॉपीराइट क्लेम की, जो कि फेसबुक का नया अपडेट आया है और अभी आसपास 1 या 2 दिन के अंदर बग भी चल रहा है फेसबुक के ऊपर। जो कि यार दोस्तों आप देख पा रहे हो कि इसके स्टोरी के अंदर आवाज़ नहीं आ पा रही है, यानी कि कोई भी गाना नहीं बज रहा है। इस पूरी स्टोरी के अंदर कोई भी गाना या म्यूज़िक नहीं चलेगा, क्योंकि ये बग चल रहा है फेसबुक पर। तो ये दोस्तों यार आगे बात की जाए तो ये 2 या 3 दिन के अंदर हट जाए, यानी कि 2 दिन के अंदर ये हट जाएगा बग, यानी कि सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। आप थोड़ा वेट कीजिए, 1 या 2 दिन में ये सारी कॉपीराइट क्लेम की जो दिक्कत है, प्रॉब्लम है, वो सॉल्व हो जाएगी, नया अपडेट आ जाएगा। तो आप थोड़ा वेट कीजिए, 2 दिन में ये प्रॉब्लम सारी सॉल्व हो जाएगी। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू।